यो व्हाट्सअप गाइस, कैसे सब सभी लोग, वेलकम बैक टू अनदर गेम प्ले वीडियो। तो गाइस यार, आज हम लोग खेलने जा रहे हैं सबवे सब रनर। और मेरी आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब यार से कर देना। और चलो आज चलते हैं गेम में। ऊपर, फिर से ऊपर, नीचे को घूमना है, फिर से अब लेफ्ट, इधर मुड़ना है, इधर अब सीधा जाना है, इधर जाना है। ये सबवे सब रनर का ऐसा है, इसको ले लेंगे। कॉइन इकट्ठे करने अब ये गेम मुझे हुड से खेलनी है, ये मुझे अब कोई नहीं समझाएगा। अब ये कॉइन सारे अपने आप से मेरे पास आएंगे। और ट्रेन आ रही है, बचो ट्रेन से। शट, इधर ऊपर चलना है, फिर ऊपर चलेंगे, फिर ऊपर एक और छलांग लगाएंगे। फिर से हमें मिल गया कॉइन पकड़ने के लिए। इसका फालतू यूज नहीं करेंगे, इसे बस कॉइन नहीं पकड़ेंगे। इधर चलते हैं, डब्ल्यू भी मिल गया। ये बात, ओह शिट, कोई बात नहीं, शुरू से खेलेंगे। ठीक हो गया, रुको, होम में चलते हैं। अपना सबवे कहाँ गया? सबवे भाई किधर हो? ये रहा, फ्री सेलेक्ट। चलो अब चलते हैं बोर्ड पर। फ्री, ये भी मिल गया। चलो चलते हैं, गेम ऑन। शायद आप में से किसी को ये पता हो, ये लंबे बूट ले लेते हैं, ऊपर छलांग लगाएंगे। ये लेवल मुश्किल हो गया। नहीं नहीं, एकदम तेज भागने लग पड़ा था सब। कोई बात नहीं, होता है। चलो बूट, ये ज़्यादा काम के, इससे कभी भी इमरजेंसी हो जाए तो ये यूज़ करेंगे। ये बेटे, वो शिट, ईस्टर एग रह गया, वो लेना था। ये मेरा ओ रेनबो, नहीं नहीं, लंबा और लंबी, ओ शिट, नहीं ले पाया। शिट, गेम बड़ी तेज हो गया। ओ शिट, और फिर से रह गया। आजा ट्रेन की बच्ची, ये ले लंबी छाले। छोटा पैकेट बड़ा धमाका खत्म। अब नहीं छोटी पैकेट बड़ा धमाका। बड़ी तेज हो गया गेम। ओ ओ ओ ओ, लेटर्स पूरे हो गए। किधर जाना अब? ट्रेनों पर।
इधर। ओह शिट, कैसे भूल जाते हो भैया। मिस्ट्री बॉक्स ले लेते हैं। नहीं अभी नहीं यूज करेंगे, इतनी हल्की स्पीड है। शिट यार, नीचे करना भूल गया था इसको। कोई बात नहीं, होता है, बच्चे क्यूट होते हैं। प्ले, अब ध्यान रखूंगा। सबवे सब रनर का ये गाना बड़े मजे का दार हो गया। ये बात, ये बेटे, शिट, ये बेटे, शिट। लंबी छलांग मारने वाले जूते मिलके, इसका मतलब ये नहीं कि मैं कहीं पे भी फुदकूं, इसलिए थोड़ी तमीज में ही रहूंगा। मैं अपनी फुदकने की बात किया, तुम लोगों की नहीं। नहीं, भूल गया था, शूज नहीं मेरे पास। ये इसे शुरू करेंगे। पांच ईस्टर एग्स चाहिए और मेरे पास अभी 0 है। अब नहीं फुदकना, अब ऐसे बनाएंगे। सबवे सब रनर बहुत इजी गेम है, सबसे इजी गेम। ओए, बचत होगी। इस छतों पे चलने का मजा आता है। शिट, अच्छा हुआ सही था। अंडा, शिट यार, अंडा नजर नहीं ना आता, छोटा सा अंडा है। मैं वहीं से खेलूंगा। अब नहीं फुदकना मैंने, अब सीरियस होके खेलूंगा। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब याद से कर देना। अब मैं आप लोगों को मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।